राम राम दोस्तों, देखो आज एक चिड़िया का बच्चा जो कि घोंसले से नीचे उतर गया है। बहुत ही प्यारा बच्चा है। तो इसको लगभग 5-6 घंटे हो गए हैं, अभी तक इस वही जगह पे पड़ा था ये। तो मैं और मेरा बड़ा भाई इसको लेके आए घर पे, इसको दूध पिलाया है। और बढ़िया आदमी को सलाह दो कि इसको क्या क्या खिलाना चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताना। और क्या इसको पालना चाहिए कि नहीं पालना चाहिए, ये भी आप बता देना। जय हिंद, जय धन्यवाद।